सबसे ज्यादा जीव परेशान है ओवर थिंकिंग। परेशानी सबसे ज्यादा है, सामने भोजन रखा है, खाकर उसका आनंद नहीं ले रहा, परसों क्या होगा, कल क्या होगा, आज जो अभी इसका स्वाद तो ले, इसका तो वो तो गया है, वो तो परसों के लिए वो परेशान है, ओवर थिंकिंग में परेशान है। क्यों चिंता करते हो? अगर आप चिंतन करने लगो, नाम जप करने लगो, सत्शास्त्रों का स्वाध्याय करो, माता पिता बड़े बूढ़ों की सेवा करो, समाज को सुख पहुंचाओ, अभी आप प्रसन्न होने लगोगे। हम कह रहे हैं जिसने आज संवारा है वो कल भी संवारेगा, वो परसों, पर उससे तुम्हारा अपनापन नहीं, परिचय नहीं, इसीलिए तुम परेशान हो रहे।